अस्सलाम वालेकुम। ये मेरा रेंज सेंसर प्रोजेक्ट है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो इसके साथ हम ये कनेक्ट कर देंगे इसको और हम इसके ऊपर पानी डालेंगे और जैसे ही हम इसके ऊपर पानी गिराएंगे और ये लाइट भी जलेगी और उसके साथ अलार्म भी। तो हम इसको साफ़ कर देंगे, ये फिर बंद हो जाएगा। तो हम इसके ऊपर पानी डालें तो ये फिर चलना शुरू कर देगा।